अस्सलामुअलैकुम, मैं आशिक हुसैन आपसे मुखातिब हूँ और आपको वेलकम करता हूँ अपने यूट्यूब चैनल आशिक मेडिसिन इन्फो में। तो आज की इस वीडियो में मैं रिव्यू करूँगा कफ सोम ड्रॉप्स का कि कफ सोम ड्रॉप्स क्या हैं, इनके फ़ायदे क्या हैं, यानी इनको किन किन मसाइल या बीमारियों के लिए यूज़ करवाया जाता है, तरीका इस्तेमाल और इनकी डोजेज क्या है और इनके इस्तेमाल करने से क्या क्या साइड इफ़ेक्ट्स या नुकसानात हो सकते हैं। ये तमाम इन्फॉर्मेशन इंशाल्लाह आज की इस वीडियो में दूंगा। तो डिटेल में जाने से पहले मैं गुजारिश करूंगा कि जो जो मेरे चैनल पे न्यू हैं वो काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल नोटिफिकेशन के बटन को ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी नई आने वाली इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। कफ सोम ड्रॉप्स की अगर बेसिक इन्फॉर्मेशन की बात करें तो ब्रांड नेम है इसका कफ सोम और इसमें जो दवा शामिल की गई है वो है IVY लीफ एक्सट्रैक्ट, जो कि 1 ml में 40 mg के हिसाब से शामिल किया गया है। कंपनी की बात करें तो इसे मार्टन डो कंपनी तैयार करती है। प्राइस की बात की जाए तो ये 260 रुपीज़ में 20 ml की पैकिंग में पाकिस्तानी मार्केट में किसी भी मेडिकल स्टोर या फार्मेसी से बासानी आपको मिल जाता है। अब अगर बात की जाए इसके यूजेस की तो इसका इस्तेमाल 5 साल से कम उम्र बच्चों में होने वाली बलगमी खांसी और गले की खराश में आराम पहुंचाने के लिए बहुत मुफीद है। इसके अलावा ये बलगम को पतला करके खारिज करने में भी मदद करता है। इसके अलावा क्योंकि ये बलगम को पतला करके बाहर खारिज कर देता है जिससे सांस की नालियाँ साफ़ हो जाती हैं और सांस लेने में आसानी पैदा होती है। इसके अलावा कफ सोम ड्रॉप्स का इस्तेमाल सीने की जकड़न को दूर करने और छाती से सीटियों जैसी आवाज़ें आना वगैरह के मसाइल को ट्रीट करने के लिए भी बहुत इफ़ेक्टिव है। और मज़े की बात यह है कि ये शुगर फ्री है और इसमें कोई भी आर्टिफिशियल कलर ऐड नहीं किए गए हैं, बल्कि ये स्ट्रॉबेरी फ्लेवर में दस्तयाब है जिसे बच्चे बआसानी और शौक़ से पी लेते हैं। अब अगर बात की जाए इसके डोजेज की तो 6 माह से 5 साल तक 12 से 14 कतरे दिन में 3 मरतबा रोज़ाना या अपने डॉक्टर की हिदायत के मुताबिक इस्तेमाल करें। कफ सम ड्रॉप्स की अगर साइड इफ़ेक्ट्स या नुकसानात की बात करें तो क्योंकि ये एक प्योर हर्बल ड्रॉप्स हैं और इनके कोई भी साइड इफ़ेक्ट्स नहीं हैं। तो व्यूवर्स, ये थी सारी डिटेल जो कफ सोम ड्रॉप्स के बारे में थी। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल आशिक मेडिसिन इन्फो को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।